Hello friends, today I am here to tell you about how to increase your battery power on mobile। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल की बैटरी पावर कैसे बढ़ा सकते हैं, बैटरी बैकअप कैसे बढ़ा सकते हैं। आपकी अगर मोबाइल 0% है तो आप इसे फुल कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं वही सब आपको बताने वाला होगा। फ्रेंड्स, आपको उसकी सेटिंग पूरी तरह अच्छे से जाननी हो तो आप मेरा वीडियो पूरा देखें और शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। सो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल की बैटरी बैकअप बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल की बैटरी बैकअप कैसे बढ़ाएंगे। सो फ्रेंड, उसके लिए आपको अपनी सेटिंग में जाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, मैं भी सेटिंग में जाना चाहूँगा। सो फ्रेंड, मैं यहाँ से सेटिंग में चला जाता हूँ। सेटिंग में जाके फ्रेंड्स, आपको अबाउट फ़ोन में जाके फ्रेंड्स, जो MI वर्जन है उसको 5 से 6 बार टैप करना होगा तो आप डेवलपर बन जाएंगे। यहाँ पे मुझे बता रहे हैं नो नीड यू आर ऑलरेडी डेवलपर। मुझे बता रहा है फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं, नो नीड यू आर ऑलरेडी डेवलपर। आप लोग पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स, मैं ऑलरेडी डेवलपर हो चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी यहाँ पे आपके मोबाइल में जो वर्जन जहाँ पे लिखा होगा आपके सिस्टम का, वहाँ पे जाके आप अपने मोबाइल का उसको 5 से 6 बार टैप करेंगे तो वो ऑन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, उसके बाद जब आप डेवलपर बन जाएंगे तो फ्रेंड्स, किसी मोबाइल में फ्रेंड्स यहीं पे मिल जाएगा, लेकिन EMI की मोबाइल में फ्रेंड्स एडिशनल सेटिंग में जाना पड़ेगा। एडिशनल सेटिंग में जाके फ्रेंड्स, आप लोगों को यहाँ डेवलपर ऑप्शन दिख रहा होगा फ्रेंड्स, सबसे नीचे। फ्रेंड्स, डेवलपर ऑप्शन में आप चले जाइए। उसके बाद डेवलपर ऑप्शन को आप ऑन कर दीजिए। मैं यहाँ पे ऑन कर दिया डेवलपर ऑप्शन को। फिर फ्रेंड्स, अगर आपको अपने मोबाइल के बैटरी बैकअप को बढ़ाना है तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ डेमो मोड दिख रहा था, उसे ऑन कर दीजिए। यहाँ पे फ्रेंड्स लिखा है डेमो मोड इज ऑन, द क्लॉक इन स्टेटस ऑफ स्टॉप बैटरी सिग्नल आइकन विल डिस्प्ले एज ए फुल, यू कैन टर्न ऑफ डेमो रिबूट डिवाइस चेंजेस। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैं डेमो मोड ऑन किया तो फ्रेंड्स मेरी बैटरी जो है फुल चार्ज हो गई। फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से आपको बंद करके दिखाना चाहूँगा। फ्रेंड, जैसे कि मैंने यहाँ पे डेमो मोड बंद किया, फ्रेंड्स बैटरी मेरी उतनी हो गई। अब फ्रेंड, जैसे ही मैं अपना डेमो मोड ऑन किया, फ्रेंड देखिए मेरी बैटरी फुल हो गई। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं, प्रूफ भी हो गया फ्रेंड्स। यहाँ पे मेरी बैटरी फुल हो गई। जैसे कि मैं डेमो मोड ऑफ करता हूँ तो मेरी बैटरी उतनी हो जाती है, और जैसे ही मैं डेमो मोड ऑन करता हूँ तो मेरी बैटरी फुल हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स।